झुका धनुष आवाज आई एक आनंद धनुष टूटा तो कैलाश पर्वत पे परशुराम जो थे वो तपस्या कर रहे थे। धनुष के टूटने की आवाज जैसे ही उन्होंने सुनी तो एकदम से उसी सभा में आ गए और कहने लगे जनक क्या बात है। और बोले हे जनक हो क्या कारण है रखना। उसी समय जवाब दिया है कि अभी मैंने एक बड़ी गड़गड़ाहट की आवाज सुनी थी। वो काय की आवाज हुई थी, क्यों हुई थी? उस समाज